आज की तारीख़ 15 ज़ुल्हिज्जा 1447 हिजरी 1 जून 2026 दिन पीर। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौला अन अशुक्क अला उम्मती औ अला अन्नासी लअमरतुहुम बिस्सिवाक मअ कुल्लि सलात। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मुझे अपनी उम्मत या लोगों की तकलीफ़ का ख्याल न होता तो मैं हर नमाज के लिए इनको मिसवाक का हुक्म देता। हवाला सहीहुल बुखारी।